डॉक्टर असद अरबी होम्योवर्क्स। होम्योवर्क्स में हमारा काम है कि हम ज़्यादातर पेशेंट्स ऑनलाइन देखते हैं। ऑनलाइन पेशेंट्स को देखने का मकसद ये होता है कि होम डिलीवरी के ज़रिए आप लोगों को आपकी अद्वियात घर पे मुहैया हो जाए। इसका बहुत आसान तरीका है, आप हमसे रब्ता करें 0323822713 हमारा हेल्थ कोऑर्डिनेटर आपसे रब्ता करेगा और रब्ता करके आप अपनी तमाम कंप्लेंट्स बताएं। सेहत के तमाम उसूलों को लेकर हम चलते हैं। हर्बल मेडिसिन में हमारा काम है, होम्योपैथी का काम है। हम कोई केमिकल वाली दवा ना दे सकते हैं और ना ही तजवीज़ करते हैं, ना ही कभी सोच सकते हैं उनके बारे में। अब आज जो हम कहने को चल रहे हैं वो है कफ। कफ को हमने इतना मामूली ले लिया है कि जिस तरह कहते हैं कि बस हल्की सी कोई गुड़ा गंडा खा लिया होगा ना, किसी किस्म का हल्का फुल्का सा वो ठंडा पानी पी लिया होगा, इसकी तो आदत है पापड़ खाने की, लेकिन इस तरह की बात नहीं है। खांसी एक जुर्म है और जो कफ सिरप दिए जाते हैं ये एमबीबीएस डॉक्टर और हकीम हजरात जो देते हैं, ये सिर्फ आपके गले के कफ के नर्वस सिस्टम के रिफ्लेक्सेस को पैलिएट कर देते हैं, ऊपर सुकड़ जाते हैं। जब रिफ्लेक्सेस आपके खत्म हो गए, गले से रिफ्लेक्सेस हट गए, ब्रेन को पता चल गया कि अब तो जरूरत ही नहीं है। तो नेगेटिव फीडबैक में यही समझ में आ रही होगी ब्रेन को कि आपके रिफ्लेक्सेस के जरिए अब कोई जरूरत नहीं है मजीद और रिफ्लेक्स देने की, क्योंकि वो कफ सिरप ही रिफ्लेक्स को कंट्रोल कर रहा है। हुआ क्या कि अंदर जम गई सब कुछ। इससे बलगम भी पैदा हुई, इससे पस भी पैदा हुई, इससे टाइफाइड, निमोनिया और कई किस्म के रेस्पिरेटरी डिजीजेस भी पैदा हो गई। इसके लिए डॉक्टर असद अरबी मशवरा देते हैं कि मैक्टम कंपनी का मैक कफ जरूर इस्तेमाल करें, बल्कि ऐसा कर लें कि हर घर की ये जरूरत है। मैक कफ को अपने घर में जरूर रखें, इसको इस्तेमाल भी करें और इसका आसान तरीका ये कि एक चम्मच वैसे ही पी लिया करें। लेकिन बात ये याद रखें कि खांसी मामूली नहीं है और आज आके जब निमोनिया तक पहुंच जाता है सिलसिला तो वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो जाता है। इतने हजरात हमारे पास आते हैं, कैसे हमें बलगम है, बलगम निकलती नहीं है। हकीमों ने तो एक बड़ा प्यारा नाम दे दिया जी, रेशा है। बिरयानी खाई थी, कोरमा खाया था, साथ में ठंडी बोतल भी पी थी, शादी में गए थे, रेशा हुआ है ना। तो ये सारे मसले मसाइल कफ के जरिए इस कदर बिगाड़ पैदा कर देते हैं कि अब शादी के काबिल ही नहीं रहता ना। और खास तौर पे जब आपका पार्टनर या आपका कोई ना कोई कोलीग या ऑफिस में आपके सामने खांस रहा हो, किस कदर जबरदस्त तमाशा लगता है। गुनगुनाने वाले तो गाना जरूर गाते हैं, लेकिन उस गाने का ज़ौक़ ही खत्म हो जाता है जब खांसी के मरीज बन जाए। डॉक्टर